Yes, friends, so today we are going to read His First Flight. His First Flight is the story about a young seagull who tries to fly in the early ages as a human being in the pigeons, I mean birds or animals, you see. सभी मम्मी पापा चाहते हैं, चाहे वो एनिमल्स के हों या बर्ड के हों या फिर ह्यूमन बीइंग के हों, कि उनके बच्चे समय पर अपने पैरों पर खड़े हो जाएं, अपना काम खुद करने लगें, खाना खुद तलाशने लगें, खाना लेके कम से कम खाने लगें, कपड़े पहनने लगें. सो दिस इज द स्टोरी अबाउट द सेम फीलिंग्स. कि देर इज वन यंग शीगल, एक लेज है, वन यंग शीगल इज देयर. यंग शीगल इज वेटिंग फॉर द फूड. Young seagull is very much afraid to fly. This young seagull, a birdie, is waiting on one leg. On one leg it is waiting and showing that I am sleeping, just to attract the mother's attention, that I am going to sleep, give me some food. Mother comes with the food, one torn piece of fish, and comes very near to the child but flies away. To catch this food, that food, when mother was tearing the fish, young seagull thought that mother will give the food. So what happened? That when the mother comes near that young seagull, then young seagull, the child, is thinking that mother is sure to give me the food from her beak. But mother bird is, here is the child, seagull. Mother bird comes with the food and hover here, stops here, levitate in the air, and is going to fly away, is not going to give the food. Now the child, the seagull, dives, jumps to catch the food, but mother bird flies away, and then the young seagull started falling down from the ledge where it was sitting. And then you can see in the picture that the seagull is flying in the air, but seagull, the child, is thinking that I am going to die. But wind is coming and then touching its feather and stomach. So the young seagull is not coming head down on the sea surface, but falling like this, in this way. That made him this sense, gave this sense, that I can use my wings to cut the air, to curvate and to fly, to soar high. All these are the skills of flying. So she fell suddenly, and then other brothers and sisters of that young seagull came near flying, and father also crossed flying. Father also became happy to see him flying, and then mother also screamed, cried with happiness, gaga gaga, and then flew across him. And then young seagull अपने पैरों पर खड़ा हो जाता है, यानी कि महसूस करता है that now I have also wings, I can also cut the stream of the air, I can also soar high, I can also curvate, I can also fly. Thus by the accident the young seagull realized its power, its wings power, that I can also fly. So friend, the story is, the title is His First Flight. So it was his first flight that was made accidentally, that mother as a punishment taught her how to take the first flight, and the child seagull got the confidence, came on the surface. पहले उसका पैर डूबता है पानी में तो सोचता है कि अब मैं गया. फिर जब उसके फेदर वाले स्टोमक सरफेस पे आते हैं तो वो नहीं डूबता. देन ही रियलाइजेज दैट आई हैव वन दिस race, means I have got the skills of flying, and then their brothers and sisters also helps him. Thus he made the first flight. So this is the gist of the story, his first flight. कैसे उसने अपना पहला flight, first flight, पहली उड़ान शुरू की. ये हमारे जीवन में भी होता है, किसी भी जानवर के जीवन में होता है, किसी पक्षी के जीवन में होता है, कि वो जन्म लेते हैं और फिर उनको अपना पहला कदम जमीन पर चलना पड़ता है. जब हमारे बच्चे, आदमी के बच्चे भी चलते हैं तो वो गिर पड़ते हैं, कई बार जोर से उन्हें चोट लग जाती है. एंड वी कीप हेल्पिंग एंड इनकरेजिंग द चाइल्ड, एंड द चाइल्ड स्टार्ट रनिंग, स्टैंडिंग एंड डूइंग हिज और हर वर्क्स. लाइक दैट यू माइट हैव सीन पिजन्स इन योर हाउस,
उसके भी माँ कुछ दिन तक जब एक शेल से बाहर आने के बाद उनको खिलाती है और फिर उनको धक्का देती है बाहर उड़ने के लिए, जाने के लिए और अपने पंखों पर विश्वास करके उड़ने के लिए और दाना चुगने के लिए सिखाती है। कुछ दिन तक वो साथ रहते हैं और फिर कॉन्फिडेंस गेन करने के बाद स्वतंत्र रूप से अपना घोंसला बनाते हैं और अपना जीवन जीते हैं। सो दिस इज़ वेरी मच रिलेवेंट एंड कॉमन टू आवर डे टू डे लाइफ, सो प्लीज़ रिलेट इट विद योर डे टू डे लाइफ एंड द ऑब्जर्वेंस यू हैव फॉर एवरी चाइल्ड इधर दैट बिलोंग टू ह्यूमन बींग और एनिमल और बर्ड। तो यही था कहानी हिज फर्स्ट फ्लाइट, कैसे उसने अपनी पहली फ्लाइट पूरा किया, पहला उड़ान कैसे पूरा किया। पहले तो यहाँ वो बैठा था भूख से प्यास से, 24 घंटे से उसे भूखा रखा गया था, मदर जानबूझ के रखी थी। और जब वो मछली के टुकड़े को फाड़ती है इसके सामने, तो उस खाना को देख करके इसे लगता है कि मैं कब उसे पालूं। ये नौटंकी भी कहता है कि मैं सो रहा था और मैं सोने वाला हूँ, मुझे खाना दोने का, मैं सो जाऊँगा भूखे पेट। तो मम्मी ये सब ऑब्जर्व कर रही थी, मम्मी आती भी है फूड लेके, लेकिन उसको उसके मुंह के पास से उड़ा के ले जाती है, उसको पकड़ने के लिए वो कूदता है और मम्मी को इस बात का अंदाजा था कि क्या होने वाला है। तो जब वो कूदता है तो इस सरफेस से, इस लेज से, इस पत्थर के लेज पे जो वो बैठा है वहाँ से गिरता है, और जब उसके पंखों में हवा लगती है तो वो महसूस करता है कि मैं उड़ सकता हूँ, और ऐसे वो ट्रेंड हो जाता है। उसके भाई बहन भी सहायता करते हैं, मम्मी पापा भी खुशियाँ दर्शाते हैं, वो चिल्लाते हैं, और फिर इस तरह से वो बच्चा अपना पहला फ्लाइट पूरा कर लेता है। दिस इज द बेसिक बैकबोन और द थीम ऑफ द स्टोरी, और यू कैन से फ्रेमवर्क ऑफ द स्टोरी, जिस्ट ऑफ द स्टोरी ऑफ हिज फर्स्ट फ्लाइट। लेकिन आप क्या करेंगे, लाइन बाय लाइन टेक्स्ट को पढ़ेंगे एंड यू विल डू डिक्शनरी वर्क, ग्रामर वर्क, काउंटर।